4,90,640 यूके बायोबैंक पार्टिसिपेंट्स के होल जीनोम सीक्वेंसिंग पर इस प्रेजेंटेशन में आपका स्वागत है। ये रिसर्च केरेन कार्स ने की थी और 2025 में पब्लिश हुई थी। आज हम इस इम्पॉर्टेंट वर्क की फाइंडिंग्स और कॉन्ट्रीब्यूशंस एक्सप्लोर करेंगे। लिए इस रिसर्च में कौन सी प्रॉब्लम एड्रेस की जा रही है, ये समझने से शुरुआत करते हैं। ये वीडियो एक लार्ज स्केल जेनेटिक स्टडी के बारे में है जिसमें यूनाइटेड किंगडम के लगभग 500,000 लोगों के पूरे जीनोम्स को सीक्वेंस किया गया था। इस प्रोजेक्ट को यूके बायोबैंक होल जीनोम सीक्वेंसिंग प्रोजेक्ट कहा जाता है और ये ह्यूमन जेनेटिक्स के बारे में बहुत ही ज़्यादा न्यू इन्फॉर्मेशन देता है। पहले जेनेटिक स्टडीज अक्सर जीनोम के एक छोटे से पोर्शन पर ही फोकस करते थे या ऐसी टेक्नोलॉजीज यूज करते थे जो सभी तरह के जेनेटिक वेरिएशन को डिटेक्ट नहीं कर पाती थी। ये नया प्रोजेक्ट उन लिमिटेशंस को दूर करता है। होल जीनोम को सीक्वेंस करके रिसर्चर्स को हर पर्सन के डीएनए की एक ज़्यादा कंप्लीट पिक्चर देता है। इससे साइंटिस्ट को ये समझने में मदद मिलेगी कि जीन्स हेल्थ और डिजीज को कैसे इन्फ्लुएंस करते हैं। ये मैसिव डेटा सेट अब रिसर्चर्स के लिए यूज़ करने के लिए अवेलेबल है और ये डिजीज डायग्नोसिस, ड्रग डेवलपमेंट और पर्सनलाइज्ड मेडिसिन से रिलेटेड डिस्कवरीज को एक्सेलरेट करने का प्रॉमिस करता है। रिसर्चर्स ने यूके बायोबैंक के 4,90,640 पार्टिसिपेंट्स के कंप्लीट जीनोम्स को सीक्वेंस किया। इसमें एडवांस टेक्नोलॉजी यूज़ करके हर पर्सन के डीएनए को रीड किया गया और उनके जेनेटिक कोड का स्पेसिफिक ऑर्डर आइडेंटिफाई किया गया। एवरेज 32.5x कवरेज की डेप्थ तक किया गया। सीक्वेंसिंग डेटा की एक्यूरेसी इंश्योर करने के लिए स्ट्रिक्ट क्वालिटी कंट्रोल मेजर्स इंप्लीमेंट किए गए, जैसे कि कुछ सैंपल्स को 2 बार सीक्वेंस किया गया कंसिस्टेंसी चेक करने के लिए। साथ ही साइंटिस्ट ने अलग अलग टाइप्स के जेनेटिक वेरिएशंस जैसे कि सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म्स एसएनपीज, इंसर्शनस, डिलीशंस और स्ट्रक्चरल वेरिएंट्स एसवीज को आइडेंटिफाई और क्लासिफाई करने के लिए स्पेशल कंप्यूटर प्रोग्राम्स डेवलप किए। रिसर्चर्स ने पार्टिसिपेंट्स को उनके जेनेटिक एंसेस्ट्री के हिसाब से कैटेगराइज करने में हेल्प करने के लिए जेनेटिक इंफॉर्मेशन के एग्जिस्टिंग डेटाबेसेस का भी यूज़ किया। इससे वो अलग अलग पॉपुलेशंस के अंदर जेनेटिक वेरिएशन स्टडी कर पाए और उन जेनेटिक डिफरेंसेस को आइडेंटिफाई कर पाए जो कुछ ग्रुप्स में ज़्यादा कॉमन हो सकते हैं। 5 मेजर एंसेस्ट्री ग्रुप्स डिफाइन किए गए थे: अफ्रीकन, अश्केनाजी ज्यूइश, ईस्ट एशियन, नॉन फिनिशियन यूरोपियन और साउथ एशियन। इस प्रोजेक्ट में पार्टिसिपेंट्स के बीच लगभग 1.5 बिलियन जेनेटिक वेरिएंट्स आइडेंटिफाई किए गए। ये नॉन जेनेटिक वेरिएशन की अमाउंट में बहुत बड़ा इंक्रीज है पिछले स्टडीज के मुकाबले जो कम कॉम्प्रिहेंसिव मेथड्स यूज करते थे। खास तौर पर साइंटिस्ट बहुत सारे रेयर जेनेटिक वेरिएशंस ढूंढ पाए जो अर्लियर टेक्नोलॉजीज से मिस हो गए थे। रिसर्चर्स ने 5 मेजर एंसेस्ट्री ग्रुप्स में सिग्निफिकेंट जेनेटिक वेरिएशंस पाए। ज़्यादातर पार्टिसिपेंट्स 93.5 नॉन फिनिश यूरोपियन एंसेस्ट्री के थे, इसलिए नए डिजीज एसोसिएशंस में से बहुत सारे इस ग्रुप में पाए गए। लेकिन अफ्रीकन और एशियन एंसेस्ट्री वाले लोगों में कुछ स्ट्रांग या नॉवेल सिग्नल्स भी मिले। एक्सोम सीक्वेंसिंग जैसे पुराने मेथड्स के मुकाबले होल जीनोम सीक्वेंसिंग अप्रोच स्ट्रक्चरल वेरिएंट्स और डीएनए के नॉन कोडिंग रीजन्स में वेरिएशंस को आइडेंटिफाई करने में काफ़ी बेटर था। ये नॉन कोडिंग रीजन्स ह्यूमन हेल्थ और डिजीज में रोल प्ले करते हैं, लेकिन पास्ट में इन्हें स्टडी करना मुश्किल था। यूके बायोबैंक होल जीनोम सीक्वेंसिंग प्रोजेक्ट जेनेटिक रिसर्च के लिए एक गेम चेंजर है। इस प्रोजेक्ट से जेनरेट होने वाले बहुत सारे डेटा से साइंटिस्ट को जीन्स, एनवायरनमेंट और डिजीज के बीच कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप्स समझने में हेल्प मिलेगी। जैसे कि इस डेटा का यूज़ नए ड्रग टारगेट्स आइडेंटिफाई करने, किसी इंडिविजुअल के सर्टेन डिजीजेस डेवलप करने के रिस्क प्रेडिक्ट करने और पर्सनलाइज्ड ट्रीटमेंट्स डेवलप करने के लिए किया जा सकता है जो किसी पर्सन के यूनिक जेनेटिक मेकअप के हिसाब से हो। रिसर्चर्स ने पाया कि लॉस ऑफ फंक्शन वेरिएंट्स आइडेंटिफाई करने में होल जीनोम सीक्वेंसिंग एक्सोम सीक्वेंसिंग से काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव था। इससे साइंटिस्ट के लिए जीन टारगेट्स इवेल्युएट करने के और अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होने चाहिए। इस प्रोजेक्ट ने जेनेटिक स्टडीज़ में डाइवर्स पॉपुलेशंस को इंक्लूड करने की इम्पोर्टेंस को भी हाईलाइट किया। अलग अलग एंसेस्ट्री ग्रुप्स के लोगों के जीनोम्स को एनालाइज करके रिसर्चर्स उन जेनेटिक वेरिएशंस को आइडेंटिफाई कर पाए जो कुछ पॉपुलेशंस के लिए स्पेसिफिक हैं और जो डिजीज रिस्क में डिफरेंसेस के लिए कंट्रीब्यूट कर सकती हैं। ये प्रोजेक्ट ह्यूमन जीनोम को समझने के लिए एक अनप्रेसिडेंटेड रिसोर्स प्रोवाइड करता है, क्योंकि बायोबैंक होल जीनोम सीक्वेंसिंग डेटा नए डायग्नोस्टिक टूल्स, थेरेपीज और प्रिवेंशन स्ट्रेटेजीज को डेवलप करने में तेज़ी लाने का प्रॉमिस करता है वाइड रेंज ऑफ डिजीजेस के लिए। ये फैक्ट कि ये डेटा दुनिया भर के रिसर्चर्स के लिए एक्सेसिबल है कई नए इंसाइट्स देगा।
ये प्रोजेक्ट जेनेटिक्स की पावर के थ्रू ग्लोबल हेल्थ इंप्रूव करने की क्वेस्ट में एक मेजर स्टेप फॉरवर्ड है। इसका मेडिसिन पर लास्टिंग इम्पैक्ट पड़ने की संभावना है और ये प्रिसिशन मेडिसिन में फ्यूचर एडवांसेस के लिए रास्ता तैयार करेगा।